أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الحجر اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَلَقَدْ جَعَلْنَا فِي السَّمَاءِ بُرُوجًا وَزَيَّنَّاهَا لِلنَّاظِرِينَ وَحَفِظْنَاهَا مِنْ كُلِّ شَيْطَانٍ رَجِيمٍ إِلَّا مَنِ اسْتَرَقَ السَّمْعَ فَأَتْبَعَهُ شِهَابٌ مُبِينٌ صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ربنا آنس وحشتنا في قبورنا وارحمنا بالقران العظيم اللهم اجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه اللهم ذكرنا منهما نسينا وعلمنا منهما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين. سورہ ہجر کے پہلے رکوع میں جس کا ترجمہ ہم کر چکے ہیں دو مرتبہ قرآن حکیم کے لیے لفظ آیا ہے الذکر، اس کی طرف خصوصی توجہ کی ضرورت ہے. ایک تو یہ کہ خود اللہ تعالیٰ نے فرمایا انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، ہم نے ہی یہ ذکر، یہ قرآن نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کے محافظ ہیں. اور ایک مرتبہ آیا ہے کہ جو آپ کے مخالفین تھے اور جو استہزاء کر رہے تھے، انہوں نے مذاق اڑاتے ہوئے کہا یا ایھا الذی نزل علیہ الذکر انک لمجنون، اے وہ شخص کہ جس کا گمان ہے کہ اس پر الذکر نازل ہوا ہے، ہم تو سمجھتے ہیں کہ تمہارا دماغی توازن ٹھیک نہیں رہا یا یہ کہ تم پر کسی آسیب کا سایہ آ گیا ہے. یہ مجنون کی وضاحت بھی سمجھ لیجئے، مجنون جن سے بھی بنا ہے. جن کہتے ہیں عربی زبان میں مخفی شے کو، اس لیے جنین کہلاتا ہے وہ بچہ جو ابھی رحم مادر میں ہے، جو نظر نہیں آتا، چھپا ہوا ہے. معلوم تو ہے کہ بچہ ہے، پیٹ میں ہے، لیکن یہ کہ جنین ہے، وہ ابھی وہ چھپا ہوا ہے. اسی سے لفظ جنت بنا ہے. جنت جو ہے زمین کا وہ ٹکڑا ہے جس پر خوب درخت ہوں، پودے ہوں، گھاس ہو، تو زمین چھپی ہوئی ہو، زمین ڈھکی ہوئی ہے، زمین جو ہے نمایاں نہیں ہے. جنت وہ ہے. جنہ علیہ اللیل کا آیا تھا کہ جب حضرت ابراہیم کا تذکرہ تھا، جب رات نے اس پر تاریکی کا پردہ تاری کر دیا تو گویا کہ ہر شے چھپ گئی. تو یہ جو جن کسی پر آ جانا، جس کو ہم کہتے ہیں اس پر کوئی آسیب کا سایہ ہو گیا ہے، تو مجنون کے معنی یہ بھی تھے. اور مجنون اس کو بھی کہتے تھے کہ جس کا دماغی توازن ٹھیک نہ رہا ہو. اور یہ بات خاص طور پر نوٹ کرنے کی ہے کہ یہ بات اصل میں حضور کے بارے میں بالکل ابتدائی دور میں کہی گئی تھی، اور اس کے کہنے والوں میں وہ لوگ بھی تھے کہ جو معاندانہ انداز میں نہیں بلکہ ہمدردانہ انداز میں کہہ رہے تھے. یعنی بالکل شروع میں جب حضور نے دعویٰ کیا نبوت کا اور فرمایا کہ اس طرح میں تھا وہاں غار حرا میں اور وہاں فرشتہ آیا ہے، جبرائیل آیا ہے، تو بہت سے لوگوں کو گمان ہوا کہ معلوم ہوتا ہے کہ کوئی بدروح، کوئی آسیب کا سایہ ہو گیا ہے انہیں. تو اس حوالے سے اس میں صرف مخالفت ابھی نہیں تھی بلکہ اس میں ان کے لیے واقعتاً ایک بالکل چونکہ نئی بات تھی، لہٰذا یہ کہنے کا معاملہ جو ہے اس پہلو سے بھی تھا کہ اچھے بھلے آدمی تھے، ہم سوچتے تھے کہ واقعی یہ کئی کئی دن جا کے مراقبے کرتے ہیں، اب یہ رہتے ہیں وہاں غار میں اکیلے تنہا دن رات،
तो कहीं कुछ हो ना जाए तो मालूम होता कुछ हो गया है, तो कोई ना कोई जुनून हुकारजा हो गया है या जिन का साया हो गया है। तो इस लफ्ज़ को भी समझ लीजिए। और जो बताना था वो ये है कि सूरह नून जो कि बिल्कुल इब्तदाई दौर में नाजिल हुई है, जिसका नाम सूरह कलम भी है, 29वें पारे की दूसरी सूरत, उसमें भी यही बात जो है कही गई है। इसी के हवाले से मैं आपको बता रहा हूँ कि ये सूरह मुबारक जो है बिल्कुल इब्तदाई दौर की सूरतों में से है, इसी मुशाबहत की वजह से। कुरान मजीद का जिक्र होना इस मानी में है, कई मरतबा वाजे कर चुका हूँ कि कुरान का फ़लसफ़ा ये है कि जो ईमानी हकाइक हैं, ख़ास तौर पर अल्लाह की ज़ात का इल्म और उसकी सिफ़ात का इल्म, वो रूह इंसानी के अंदर मौजूद है, बस सिर्फ उस पर ज़हूल का पर्दा तारी हो गया। जैसे आपको कोई चीज़ पहले मालूम थी अब याद नहीं रही, मालूम थी लेकिन अब भूल गया। भूलने का मतलब क्या है कि वह आपकी याददाश्त के ज़खीरे में कहीं नीचे उतर गई है। वह हाफिज़ खाना जो है हर इंसान की मेमोरी जो है, अब उसके नमालूम कितने तहखाने हैं, उनमें किसी निचले तहखाने में जाकर छुप गई है, वह आपके शऊर की सतह पर नहीं है। तो कोई चीज़ जिसका उससे ताल्लुक हो वो अगर सामने आएगी तो फ़ौरन वो चीज़ याद आ जाएगी। एक दोस्त से सालहा साल हो गए मुलाकात नहीं, कभी ख्याल भी नहीं आया, भूल गए आप उसको, लेकिन अचानक कभी उसने कोई रुमाल आपको दिया था, कोई कलम दिया था, आपने ट्रंक में रखा हुआ था, ट्रंक खोला, वो कलम या रुमाल दिखाई दिया, फ़ौरन दोस्त याद आ गया। तो ये कलम या ये रुमाल जो है ये आयत है, ये निशानी है, इस निशानी से आपको एक भूली बिसरी बात याद आ गई। इसी तरह ये आयात आफाकिया, आयात अनफुसिया, आयात कुरानिया, ये आयात हैं, निशानियां हैं याद दिलाने के लिए, ताकि अल्लाह याद आ जाए। हकीकत में अल्लाह ताला का इल्म और अल्लाह की मारिफत सोई हुई डोरमेंट पोजिशन में, डोरमेंट कंडीशन में हमारी रूह में मौजूद है। तो अज़्ज़िक्र, दी रिमेम्बरेंस या दी रिमाइंडिंग, ये असल में वो चीज़ें कि जो रूह इंसानी के अंदर मौजूद हैं लेकिन जिन पर ज़हूल के और निसियान के पर्दे पड़ गए हैं, उन पर्दों को हटाकर ताज़ा करना। वलकद जालना फिस समाए बुरूजन, और हमने आसमान में बुर्ज बनाए। ये भी अभी हम नहीं कह सकते कि इनकी असल हकीकत क्या है, ये भी आयात मुतशाबिहात में से शुमार होंगे। वज़य्यन्नाहा लिन्नाज़िरीन, और हमने उसे मुज़य्यन कर दिया है आसमान को और बुर्जों को देखने वालों के लिए, जो भी सितारे नज़र आते हैं, क्या रंगारंग नक्शा आसमान पर नज़र आता है। वह हाफिज़ ना हम इनकुल शैतानिर रजीम, अलबत्त अब ये वो बात है जो ईमान बिलगैब के हवाले से हमें माननी होगी कि इन सितारों का एक काम ये भी है कि अल्लाह ताला ने इनको गोया के पहरे की जगहें बनाया है, हमने हिफाजत की है उनकी हर शैतान रजीम से, जो भी शैतान मरदूद है उसकी तरफ से हिफाजत का ये सारा सामान है कि जो आसमानों में किया गया है। अब इसके लिए आज मैं चाहता हूँ कि वो बात आप समझ लें अच्छी तरह, कि जैसे आप आगे आ भी जाएगा कि इंसानों की तख्लीक जो है वो तो यूँ समझिए इस कायनात के तख्लीक के एतबार से बड़ी रीसेंट शय है, बड़ी माजी करीब की बात है। इंसानों से बहुत पहले जिन्नात पैदा किए गए थे, जिन्नात से बहुत पहले मलाइका पैदा किए गए थे, और इंसानों की अरवाह भी उसी दौर में पैदा की गई जबकि ये मलाइका पैदा किए गए थे। तो जितनी मखलूकात को हम जानते हैं, बहुत सी मखलूकात अब भी ऐसी होगी कि जिसका हमें कोई शऊर नहीं, इदराक नहीं, हम जानते ही नहीं। जैसे अभी हमें रिसेंटली मालूम हुआ वायरस भी किसी बला का नाम है, उससे कुछ पहले हमें मालूम हुआ बैक्टीरिया भी किसी चीज़ को कहते हैं, वरना यह कि इन चीज़ों का कोई इल्म हमें नहीं था। अभी पता नहीं और क्या क्या चीज़ें हैं कि जो ज़हूर में आने वाली हैं, लेकिन जो चीज़ें भी आज तक हम जानते हैं उनमें यूँ समझिए कि जिन हस्तियों में खुद शऊरी है, सेल्फ कॉन्शसनेस, वो तीन मखलूकात हैं सिर्फ, मलाइका, जन्नात और इंसान। बाकी जो हैवानात हैं ज़मीन के ऊपर, चाहे वो बर के हैं या बहर के हैं या हवा के हैं, फिजा के हैं, परिंदे हों या ज़मीन पर चलने वाले खुश्की के जानवर हों या दरिया में और समंदर के अंदर जो भी हैवानात हैं, मछलियां हैं या और जानदार हैं, इन सब में शऊर तो है, खुद शऊरी नहीं है। अलबत्त यह कि तरतीब यही है कि पहले जिन्नात पैदा किए गए और वो चूंकि आग से पैदा किए गए थे, तो उनके अंदर पोटेंशियल जो कुव्वत है वो हम इंसानों के मुकाबले में बहुत ज़्यादा है, और उनकी रसाई इस कायनात में बहुत दूर तक है। बस तो मेरा ये गुमान है, बाकी चीज़ें तो मैं खासे वसूख से कह रहा हूँ, लेकिन मेरा गुमान ये है कि जो सोलर सिस्टम है, चूँकि हमारी इस पूरी जो हमारी ये फैमिली है, ये ख़ानदान है, जो ये सोलर सिस्टम है, सूरज का कुनबा कहलाता है, तो इसका जो मंबा सरचश्मा है वो सूरज है, और मालूम होता है कि इसी की आग से और इसी की लपट से
और जिन्नात की तख्लीक हुई है। तो ये जिन्नात सोलर सिस्टम पूरा का पूरा जो है वो जिन्नात के दायरे में दाखिल है, वो इसमें आ जा सकते हैं। इसके लिए उन्हें किसी रॉकेट की ज़रूरत नहीं, किसी मशीन की ज़रूरत नहीं, किसी और किसी ज़राए की ज़रूरत नहीं, बल्कि इसकी इस्तेदाद उनके अंदर मौजूद है। ये फिर अपनी इस इस्तेदाद से फ़ायदा उठाकर इससे आगे जब मलाइका के ज़रिए से कुछ अहकाम उतरते हैं, आसमान से अल्लाह ताला की कोई तदबीर है, मलाइका के हवाले किए गए हैं, तो ये फिर उनसे कुछ नई चीज़ें उचकने की कोशिश करते हैं ताकि वो जाकर इंसानों में से जो वो आमिल लोग हैं, काहिन लोग हैं, उनको जाके उनको कुछ बता दें कि अब ये होने वाला है। इसलिए कि मलाए आला में फैसला हो गया, अल्लाह ताला के यहाँ एक चीज़ की तदबीर जो है वो तय हो गई, अब अल्लाह ताला ने फरिश्तों के हवाले किया एग्जीक्यूशन के लिए। ऐसे ही जैसे कि प्रेजिडेंट हाउस से तो एक हुक्म जो है वो जारी हो गया, अब उसका इजरा हुआ है, अब कोई टाइप करेगा, टाइप करके उसे डिस्पैच करेगा, वो फिर किसी जगह पर पहुँचेगा, पहुँचते पहुँचते वक्त लगेगा। अगर वो जो टाइपिस्ट है जिसने टाइप किया है वो टेलीफोन करते कि साहब अब ये हुक्म आने वाला है, वो तो आ जाएगा, तो जाहिर बात है वो हुक्म तो पहुंच गया उसको, और उसके हवाले से वो जिस शख्स को उसने ये खबर दे दी है वो अपनी दुकान चमका सकता है कि देखिए मुझे पहले से मालूम था कि ये हुक्म आने वाला है। तो इस कायनाती हुकूमत के अंदर ये सिलसिला है जिसके लिए कि फिर अल्लाह ताला ने इस सोलर सिस्टम से आगे की जो भी यूनिवर्स है उसमें, ये मेरा गुमान है जो मैं अर्ज कर रहा हूँ, अल्लाह आलम, उसमें जिन्नात को आगे बढ़ने से रोकने के लिए इन सितारों के अंदर वो मिसाइल्स नस्ब कर रखे हैं कि जब भी कोई जिन्नात में से उधर आगे ट्रेसपास करने की कोशिश करता है तो उस पर वो मिसाइल फेंका जाता है, जिसको हम शहाबे साकिब कहते हैं। ये है पूरा निज़ाम के जो यहाँ हमारे सामने आ रहा है। तो इसकी ये हकीकत बहुत हद तक तो यूँ समझिए कि ईमान बिलगैब कुल्लू में निंदे रब में ना, हमारे रब के तरफ से है, हम इस पर ईमान रखते हैं। लेकिन अब किसी न किसी हद तक ये चीज़ें जो है, जो भी हमारी साइंटिफिक अब जो इर्तका हो रहा है, तरक्की हो रही है, उसके साथ कुछ न किसी न किसी दर्जे में कोऑपरेशन हो जाती है। वहफिज़नाहा मिन कुल्ली शैतानिर रजीम, और हमने हिफाजत कर ली है उन आसमानों की इन शयातीन से कि जो मरदूद हैं, इल्ला मन इस्तरक़ अस्समा, सिवाय उसके कि जो कुछ चुरा के ले भागा। मतलब ये कि फरिश्ता नाजिल हो रहा है और फरिश्ते के साथ अहकाम भी हैं, क्योंकि ये वो नूरी है, ये नारी है, नूर और नार के दरमियान फासला बहुत थोड़ा है, बहुत कुर्ब है, लिहाजा उसकी बदौलत इसी वजह से ये जिन था जो था अजाजील, लेकिन फरिश्तों के साथ इसका उठना बैठना था, उन्हीं में शामिल था, इसीलिए इनकी जो आपस में जो इनका कुर्ब है उसकी वजह से फरिश्तों से कोई उचक लेते हैं। इल्ला मन इस्तरक अस्समा, अगर किसी ने कोई चीज़ सुन ली और सुनकर वो भागा, फातमाहू शहाब मुबीन, तो उसके पीछे उसका पीछा करता है एक अंगारा चमकता हुआ। ये मिसाइल्स हैं कि जो अल्लाह ताला ने नसब किए हुए हैं। वल अर्ज मददनाहा, और ज़मीन को हमने फैला दिया जैसे बिस्तर फैलाया जाता है। वल कैना फिहा रवासिया, और उसमें हमने लंगर डाल दिए। ये पहाड़ जो है, कुरान मजीद बार बार कहता है कि ज़मीन का जो स्टेबलाइजिंग इफेक्ट है इन पहाड़ों का ज़मीन की हरकत के दौरान। फ़अम्बतना फ़ीहा मिन कुल्ली शैई मौज़ून, और उसमें हमने उगा दी हर शय, जो कि बहुत ही अंदाजे से है, यानी ये कि जो भी कोई एक शय भी अगर एक हद से आगे बढ़ जाए तो वो बाकी सारी चीज़ों को ख़त्म कर देगी। बाज़ ऐसी मछलियाँ हैं कि अगर उनकी जो रिप्रोडक्टिव सलाहियत है, जितने उनके अंडे होते हैं वो सब अंडे जो हैं वो मछलियाँ बन जाएँ, तो चंद ही साल के अंदर ये ज़मीन जो है इससे कई गुना हजम जो है वो एक मछली की औलाद से और एक मछली की नस्ल से वजूद में आ जाएगा। तो एक कंट्रोल किया हुआ अल्लाह ने हर शय के ऊपर, तमाम चीज़ें जो हैं वो एक अंदाजे के मुताबिक, एक वजन के साथ, एक अंदाजे के साथ इस दुनिया में चल रही हैं। बिल्कुल निशाई मौजून, हर चीज़ जो है वो एक अंदाजे और वजन के मुताबिक है। वजालना लकुम फिहा माश, और हमने इसमें तुम्हारे लिए तरह तरह के माश के सिलसिले पैदा कर दिए। वह मल्लस्तुम लहू बिराज़िक़ीन, और हम तो उनको भी रोजी का सामान देते हैं जिनको तुम रिज़्क नहीं देते। एक तो यह है कि तुम्हारे पास घोड़ा बंधा हुआ है, तुम्हें फिक्र रहती है चारा इसको देना है, कुछ ना कुछ दाना डालना है, लेकिन कितनी मखलूकात हमारी है कि तुम नहीं हो उसको रिज़्क देने वाले, हम रिज़्क पहुंचा रहे हैं। वइन मिन शयइन इल्ला इंदना खज़ाइनुहु, और नहीं है कोई शय मगर यह कि हमारे पास तो उसके खज़ाइन हैं, ला मुतनाही, हमारी रिसोर्सेज जो हैं वो ये कि लिमिटेड नहीं है। लेकिन वमा नुनज़िलुहु इल्ला बिक़दर मालूम, हम नहीं नाजिल करते उसमें से मगर एक अंदाजे के मुताबिक जो तयशुदा है। यानी यह कि स्टोर तो बहुत बड़ा है, लेकिन यह कि स्टोर से जो इशू होता है अल्लाह ताला के यहाँ हर चीज़ का, तो उसका इशू होना जो है वह अंदाजे के मुताबिक है, एक हिसाब किताब के साथ है, वरना जैसा कि मैंने कहा केओस हो जाए। वह अरसलना रियाह लवाक़िहा,
और हमने भेज दी हवाएं, हम भेज देते हैं हवाएं जो बोझल होती हैं या बोझल करने वाली होती हैं। लवाकिहा का मफहूम पहले तो ये समझा जाता था कि चूंकि वो बादलों को लेकर आती हैं इस एतबार से, लेकिन अब इधर एक इशारा हो रहा है जदीद साइंस के हवाले से कि पॉलन ग्रेन्स जो हैं वो भी हवाओं के ज़रिए से आते हैं और वो फिर आकर फूलों को, जब वो वहाँ फर्टिलाइजेशन होती है तो उससे फिर वो फसल बनती है। तो हवाएं जो हैं वो गोया के बार आवर करती हैं और इस तरीके से ये नबाताती निज़ाम चल रहा है। फ़ानज़लना मिनस्समाए मान, फिर हमने उतार दिया आसमान से पानी। फ़ास्क़ैना को मुँह हो, फिर हमने वो पानी तुम्हें पिलाया, तुम्हारे पीने के लिए बंदोबस्त किया। वमा अंतुम लहू बिख़ाज़िनीन, और देखो तुम उसका स्टोर नहीं कर सकते, इसका ख़जाना नहीं बना सकते, कहाँ से किस तरह बनाओगे ख़जाना। वाकया ये है कि ये जो वाटर साइकिल है इस दुनिया में, ये भी अल्लाह ताला के अजीम, यानी समझिए कि करिश्मों में से और अल्लाह के मौजज़ात में से बहुत बड़ा मौजज़ा है कि ये जो हमारे पहाड़ों के ऊपर इतने बड़े बड़े ग्लेशियर्स हैं, ये क्या है? ये वाटर स्टोरेज है, टैंक्स है, यहीं से तो पानी है जो आ रहा है नीचे, वो पिघल रहा है सब धूप से और फिर वो नदी नालों से होके दरियाओं में आया और दरियाओं से होता हुआ ज़ेर ज़मीन सोतों में से भी गुजर रहा है। वो आपने कहीं पंप से निकाल लिया, कहीं कुआं खोद लिया, फिर वो पानी सारा का सारा समंदरों के अंदर पहुंच गया, ड्रेन हो गया, फिर समंदर से अब यहाँ पर वो हो रहा है कि धूप की तमादत से अब उसकी वो बुखारात बन रहे हैं और वो बुखारात ऊपर जा रहे हैं, फिर वो वापस जा रहा है, फिर वो जो वो ओवरहेड टैंक्स हैं वो फिर जो है रिप्लेनिश हो रहे हैं, वो सारी जो कमी हो गई थी फिर नई बर्फ़ पड़ गई है, नया स्टोर। ये जो निज़ाम है अल्लाह का, और ये वाटर साइकिल से ही ज़िंदगी कायम है। मबदा हयात पानी है, मादा तख्लीक हैवानात का, जो इस दुनिया के हैवानात हैं उनका मादा तख्लीक मिट्टी है, मादा तख्लीक जिन्नात का आग है, मादा तख्लीक इंसानी अरवाह और मलाइका का नूर है, लेकिन मबदा हयात जो है, हयात इंसानी जो है यहाँ पर, या हयात हयावानी जो ज़मीन की है, इस प्लेनेट के ऊपर जो ज़िंदगी है, इसका मबदा पानी है, इस हयात का। तो अब ये पानी का साइकिल है जो चल रहा है। वमान तुम लहू बिख़ाज़िनीन, तुम इस पानी का कितना ख़जाना कर सकते हो, कितना स्टोर कर सकते हो, किस तरह का निज़ाम चला सकते हो, कितने बड़े पैमाने पर ये वाटर साइकिल जो है अल्लाह ताला ने इस दुनिया के अंदर चलाया हुआ है। वइन्ना लनहनु नुही व नुमीत, और यह यकीनन हम ही हैं जो बाकी भी रखते हैं और मौत भी वारिद करते हैं, जिंदा भी रखते हैं और मौत भी वारिद करते हैं। वह नहनुल वारिसून, और फिर हम ही वारिस होंगे, हर शय ख़त्म हो जाएगी, किसी की कोई मिल्कियत नहीं रहेगी, सारी की सारी चीज़ें फिर हमारी ही कायनात है, हमारी ही मिल्कियत है। वलकद अलिमनल मुस्तकदमीन मिनकुम वलकद अलिमनल मुस्ताखिरीन, हमारे इल्म में से है कौन लोग तुम में से आगे बढ़ेंगे। अब देखिए चूंकि इब्तदाई ज़माने की सूरत है ये, अब कौन लोग होंगे जो आगे बढ़कर कुरान को सीने से लगाएंगे, कौन लोग होंगे जो मोहम्मद की दावत पर लब्बैक कहेंगे, यानी जो हम पढ़ चुके हैं सूरह तौबा में अस्साबिकून अव्वलून मिनल मुहाजिरीन वल अंसार वल लज़ीन तबाउहुम बिहसान, ये कौन लोग होंगे हमें मालूम है। हम तो पहले से जानते हैं कि अबू बकर एक लम्हे की देर नहीं लगाएगा, हमें मालूम है कि उस्मान को एक कुछ ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा, हमें मालूम है कि अबू बकर की तबलीग से ये तलहा और ज़ुबैर और अब्दुलरहमान इब्ने औफ और सईद इब्ने ज़ैद और ये सब लोग जो है ईमान ले आएंगे, और हमें यह भी मालूम है कौन पीछे रह जाएगा, वो भी हमें मालूम है। वलकद अलिमनल मुस्तकदमीन मिनकुम वलकद अलिमनल मुस्ताखिरीन वइन्न रब्बका हुवा यहशुरुहुम, और फिर आपका रब इन सब को जमा करेगा। इन्नहु हकीमुन अलीम, यकीनन वो कमाल हिकमत वाला और इल्म रखने वाला है। अब जो अगला रुकू आ रहा है सूरह मुबारका का, ये इस एतबार से बड़ा अहम है कि इसमें तख्लीक इंसानी के ज़मन में एक बड़ी सकील इस्तिलाह इस्तेमाल हुई है, और ये सकील इस्तिलाह तीन मरतबा आई है। अब जाहिर बात है कि कुरान मजीद जो है अगर इस तरह की कोई शक्ल इख्तियार करता है तो कोई ना कोई हिकमत और ज़रूरत उसके पुश्त पर होती है। वलकद खलकनल इंसान मिन सलसालिम मिन हमइम मसनून, और यकीनन हमने इंसान को बनाया है उस मिट्टी से जो सनी हुई थी गारे की और फिर सूख कर खनकने लगी। हमइम मसनून, सना हुआ गारा जिसमें से बदबू भी उठ रही हो। देखिए ये जो इंसान के मादा तख्लीक के ज़िम्न में कुरान में अल्फाज आए हैं, अब उनको गिनते जाइए। नंबर एक, तुराब, मिट्टी से बनाया इंसान को। मिट्टी में पानी मिल गया, गारा बन गया, तो इसको कहते हैं तीन, मिन तीन, खलक तनी मिन नारिन व खलक तहु मिन तीन। ये सूरह आराफ में हम पढ़ाए हैं, इबलीस ने कहा था
कि मुझे तूने बनाया आग से और इसको बनाया आदम को गारे से, और अब चाहता और मुझे हुक्म दे रहा है कि मैं इसके सामने झुकूं, मैं तो इसके सामने नहीं झुक सकता। तीन के बाद आया तीन लाजिब, गारा पड़ा रहे तो वो जब उसके अंदर फिर कुछ चिपकप चिपचिपाहट पैदा हो जाती है, और ये पुराने ज़माने में होता था, अब तो मैं समझता हूँ कि जदीद नस्ल को तो इन चीज़ों का इल्म ही नहीं है। कच्चे घर बनते थे तो उन्हें लीपते थे, पोतते थे, गारा बनाते थे, तगारी होती थी, फिर मिट्टी के अंदर थोड़ी सी तूड़ी डाल देते थे, कोई ऑर्गेनिक मैटर डालेंगे तो फर्मेंटेशन होगी, फर्मेंटेशन होगी तो लेस सा उठेगा, वरना यह कि गारा जो है अगर उस गारे से अगर प्लस्तर करेंगे तो वो फट जाएगा, लेकिन जब वो गारा जरा सन जाता है उसमें लेस पैदा हो जाता है तो फिर अब जब उसके साथ लीपते थे दीवारों को, मैंने तो अपने बचपन में ये सब देखा है, ऐसे घरों में हम रहे भी हैं कि जिनमें यही फर्श भी इसी तरीके से लीपे हुए होते थे और दीवारें भी होती थी, तो ये कि फिर उसके अंदर वो एक लेस सा पैदा हो जाता है फर्मेंटेशन से, वो तीन इन लाजिब है। इससे अगली स्टेज ये है कि अब वो सड़ने लगे, ये यानी फर्मेंटेशन इतनी पहुंच गई कि उसमें है हमाइम मसनून, सना हुआ गारा, फिर अगर किसी वजह से वो खुश्क हो जाए तो अब वो खनकने लगता है। जैसे कि कभी आपने देखा होगा साहिल के करीब या किसी दलदली इलाके में पपड़ी ऊपर आ जाती है, जैसे ज़मीन के ऊपर जो है पपड़ी सी होती है उस पर आप चलते हैं तो वो कुरकुर कुरकुर कर टूटती है, खनकने वाली मिट्टी बन जाती है, वो सना हुआ गारा खुश्क होकर खनकने लगता है। ये स्टेजेस हैं उन मादा तख्लीक की कि जो आदम या इंसान की तख्लीक के ज़मीन में कुरान में आए, हालांकि एक लफ्ज़ भी किफ़ायत कर सकता था, मिट्टी से बनाया तीन से बनाया, गारे से बनाया, फिर तीन लाजिम से बनाया, फिर हमई मसनून से बनाया, मिन सलसालिन कल फ़ख़ार से बनाया, और सलसालिन मिन हमई मसनून, फिर सलसालिन कल फ़ख़ार आखिरी स्टेज है, वह ऐसे बजने लगा जैसे कि अब ये जो है वो आएगा सूरह रहमान में। तो इससे यकीनन कोरोबोरेशन हो रही है कि जो भी एवोल्यूशन का जो भी नज़रिया आया है, अब इसमें इसको भूल जाइए कि अल्लाह ताला ने स्पेशल क्रिएशन इंसान की और बाकी हैवानात हो सकता है उस एवोल्यूशन के जरिए से पैदा किए हों, इस वक्त बहस जो है क्रिएशन ऑफ मैन के बारे में मैं नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ये साइंस ने भी एक तो ये बात बताई कि ये सारी हयात हैवानाती जो भी ज़मीन पर है ये मिट्टी से बनी है, गोया के मुत्तफ़क गर्दीद राय बू अली बाराय मन, कुरान और साइंस मुत्तफ़िक हो गए। फिर ये कि इसमें मिट्टी के अंदर गारे की शक्ल बनी, पानी मिला, मबदा हयात पानी है, कुरान भी कह रहा है। फिर ये कि वो साहिली इलाकों पर दलदल बनी और दलदल के अंदर फिर वो फर्मेंटेशन वहाँ हुई, और उसी में फिर जब वो दरारें सी पड़ जाती हैं समंदर के करीब दलदली इलाके में, तो वहाँ से उनका कहना है कि हयात का आगाज हुआ, एलजी या एमीबा, हैवानाती हयात और या ये कि नबाताती हयात। ये चीज़ें जो हैं ये स्टेजेस तकरीबन उसी के साथ, ये तमाम जो अल्फाज जो हैं कुरान के जो इस्तेमाल कर रहा है उनके साथ किसी हद तक उसका एक रब्त और ताल्लुक कायम होता है। और हमने बनाया इंसान को उस मिट्टी से जो सड़ने के बाद, उस गारे से कि जो सड़ने के बाद सना हुआ गारा फिर वो खनकने लगा था सूख कर। वल जानना खलकनाहु मिन कबल, और जिन्नात को हमने पैदा किया था पहले, मिन नारिस समूम, लू की आग से। अब ये समूम से मुराद क्या है, बाद समूम आपने सुना होगा वो तेज लू जो आया करती थी सहराओं में, आती है आग झुलक देने वाली गर्म हवा। तो असल में एक होता है जैसे कि हम ये भी हमने फिजिक्स में पढ़ा था, जिन लोगों ने थोड़ी बहुत फिजिक्स पढ़ी होगी एफएससी में, कि ये जो शोला होता है फ्लेम, फ्लेम का एक हिस्सा वो होता है जो नजर आता है ल्यूमिनस, वो नजर आता है, उसके अंदर हरारत कम होती है, और एक इनविजिबल जो होता है उसके गिर्द हाला जो नजर नहीं आता, उसमें होती है तेजी शदीद जो होती है, सबसे ज्यादा टेम्परेचर जो होता है वो उसमें होता है कि जो उसका हिस्सा नजर नहीं आता, उस हिस्से से आग की उस लू से, उस लू की लपट से या लौ की लपट से जो भी उसे कहें, उससे हमने जिन्नात को पैदा किया। लेकिन ये समझ लीजिए कि उससे जिन्नात पैदा किए गए लेकिन वो आग नहीं है, हम मिट्टी से पैदा किए गए लेकिन मिट्टी नहीं है। अब एक ये कि कल्बे माहियत हो चुकी है, हमारा जो ये प्रोटोप्लाज्म है जो हमारे टिश्यूज हैं बॉडी टिश्यूज, वो मिट्टी तो नहीं है, अगरचे सोर्स मिट्टी है, बने मिट्टी से, लेकिन अब मिट्टी नहीं है, दोबारा अगरचे फिर ये गल सड़कर मिट्टी हो जाएंगे, इस वक्त मिट्टी नहीं है। इसी तरीके से जिन्नात आग से बनाए गए लेकिन आग नहीं है, हाँ उनका मादा तख्लीक आग है। और दूसरा ये मालूम हो गया कि वो इंसानों की तख्लीक से बहुत पहले पैदा किए गए। वह इस काल रब कल मलायकत इन्नी खालिकुन बशरम मिन सुलसालिम मिन हमाइम मसनून, और याद करो जबकि कहा था आपके रब ने फरिश्तों से कि मैं बनाने वाला हूँ एक बशर उस खनखनाते हुए सने हुए गारे से, फिर वही अल्फाज मिन सुलसालिन कल मिन हमाइम मसनून, सकील लफ्ज़ सकील इस्तिलाह है। और यहाँ खास तौर पर नोट कीजिए कि लफ्ज़ आदम नहीं आया, बशर बनाने लगा हूँ,
कहीं भी कुरान मजीद में जहां ये तख्लीक के इब्तदाई मराहिल बयान होते नफ्स आदम कहीं नहीं मिलेगा आपको, सिवाय वो एक आयत में नोट करा चुका हूं सूरह आल इमरान की, कि ईसा की मिसाल भी अल्लाह के नजदीक आदम की सी है, खलकहु मिन तुराबिन सुम्मा काला लहू कुन फयकून, वो एक मिसाल मौजूद है लेकिन बाकी कहीं आपको सराह बशर इंसान, जब मैं बनाने वाला हूं एक इंसान उस मिट्टी से सने हुए गारे की जो सूख कर खनखनाने लगी है, फैजा सवैत हूं जब मैं उसका तस्विया कर लूं, तख्लीक के बाद तस्विया होता है, जैसे किसी शय का एक हयूला बन गया फिर उसकी नोक पलक संवारी जाती है, मेन स्ट्रक्चर जो है किसी बिल्डिंग का खड़ा हो गया, अब उसका आर्किटेक्चरल टचेज हैं, उसके ऊपर डेकोरेशन है, उस पर पेंटिंग है, ये तस्विया है। फैजा सवैत हूं फिर जब मैं उसे पूरी तरह निक सुख से दुरुस्त कर दूं, सही बना दूं, पूरा कर लूं, वन नफख तो फी है बिरूही, और फूंक दूं मैं उसमें अपनी रूह में से, ये रूही जमीर मुतकल्लिम का सीधा है, सीधा सीधा, फकाउ लहू साजिदीन, तो गिर पड़ना उसके सामने सजदे में, फसजद अल मलाइका तो कुल्लुहुम अजमाउन, अब ये तीसरी मरतबा पढ़ रहे हैं हम कुरान हकीम में ये किस्सा आदम और इबलीस, तो फरिश्त किया सजदा सब फरिश्तों ने, कुल के कुल ने, सब ने मिलकर, देखिए ये जो है ताकीद की इंतहा है, फरिश्तों में से कोई भी मुस्तस्ना नहीं रहा, ना जिब्राइल, ना मिकाइल, ना इसराफील, इल्ला इबलीस, सिवा इबलीस के, और इसमें फिर गुमान होता है कि शायद ये भी फरिश्ता था, फरिश्ता नहीं था, इसकी वजह सूरह कहफ में मिल जाएगी। अबा यकून मास साजिदीन, उसने इनकार किया सजदा करने वालों के साथ होने से, काला या इब्लीस व मालक अल्लाह तकून मास साजिदीन, अल्लाह ने फरमाया इब्लीस क्या हुआ तुझे, क्या सबब है, तू क्यों नहीं हुआ सजदा करने वालों के साथ, काला लम अकुन लिअस्जुदा लिबशरिन खलक्तहु मिन सलसालिम मिन हमइम मसनून, उसने कहा मेरे लिए ये रवा नहीं है, मैं इस मेरे लिए मुमकिन नहीं है कि मैं सजदा करूं उस बशर को जिसको तूने पैदा किया है सने हुए गारे से जबकि वो खनखनाने लगा हुआ, काला फखरुज मिन्हा फइन्नका रजीम, अल्लाह ने फरमाया तो निकल जाओ यहां से, इसमें से निकल जाओ इसलिए कि अब तुम मरदूत हो गए हो, वइन्ना अलैका लानत इला यौमिद्दीन, और अब तुम पर लानत रहेगी यौमुद्दीन तक, जजा व सजा के दिन तक, यौम बासे बादल मौत तक, काल रब फानजिरनी इला यौम युबअसून, तो उसने दरख्वास्त की कि परवरदिगार फिर मुझे जरा मोहलत दे दे, ढील दे दे उस दिन तक के लिए जिस दिन के ये दोबारा उठाए जाएंगे, काला फइन्नका मिनल मुनज़रीन, अल्लाह ताला ने उसी शान बेनियाजी के साथ फरमाया अच्छा जाओ ठीक है तुम्हें ढील दे दी गई, तुम्हें ये रुख्सत मिल गई, तुम्हें ये छूट मिल गई, मोहलत मिल गई, इला यौमिल वक्तिल मालूम, उस वक्त मुअय्यन के दिन तक, यानी ये कि उस वक्त तक तुम जिंदा रहोगे। वो इब्लीस जो है जिन, वैसे जिन्नों की जिंदगियां शायद इंसानों से ज्यादा होती हो, मैं नहीं जानता कितनी होती हैं, लेकिन ये कि कोई और जिन नहीं है कि जो उस वक्त से आज तक जिंदा हो सिवाय उस एक जिन के जिसका नाम अजाजील था, और ये जिन जो है वो अभी तक जिंदा है अपनी खुद अपनी उसी जात के साथ, बाकी उसकी औलाद उसकी और नस्ल जो है उसकी जरूरियत है वो अपनी जगह है। काला रब बीमार नहीं, अब उसने कहा परवरदिगार जो तूने मुझे गुमराह किया, अब नोट कीजिए वो गुमराही को अल्लाह की तरफ मंसूब कर रहा है, बीमा अगवैतनी तूने जो मुझे गुमराह किया है, लउजयनन लहुम फिल अर्द वलउवियनहुम अजमईन, तो मैं अब इनको यानी आदम की औलाद आदम रव्वा की औलाद को मैं जमीन में इनको खूब मुजयन कर दूंगा, जमीन इनके लिए ये उसी में खूब गुम हो जाएंगे, जमीन और उसकी चमक दमक और उसकी रौनकें और जेबाइशें आरइशें उनकी निगाहों में खूब जाएंगी, वलउवियनहुम अजमईन तुझे भूल जाएंगे, ये वो लग जाएंगे उन्हीं चीज़ों के अंदर, और मैं इन सबको गुमराह करके छोड़ूंगा, लउवियनहुम अजमईन सबको, इल्ला इबादक मिनहुमुल मुखलसीन सिवाय उनमें से उनके कि जिनको तू अपना खास बंदा बना ले, तू अपना खास बंदा बना ले, मुखलस कर ले, यहाँ पर वो नोट कीजिए मुखलस है, मुखलसीन जिनको तू खालिस कर ले अपने लिए, जाहिर बात है कि उस पर तो मेरा जोर नहीं चलेगा, बाकी ये कि मैं किसी को छोड़ूंगा नहीं। काल हाजा सिरातुन अलैया मुस्तकीम, अल्लाह ताला ने फरमाया ठीक है ये रास्ता है मेरी तरफ सीधा, यानी ये मेरे और तुम्हारे दरमियान मामला तय हो गया, मैंने तुम्हें छूट दी, तुम अपना जोर लगा लो जिस तरह भी चाहो बहका लो, बाकी ये कि इन्ना इबादी लैसा लका अलैहिम सुल्तान, मेरे बंदों पर तुझे इख्तियार कोई नहीं होगा, यानी इख्तियार किसी भी इंसान पर नहीं है, ये नहीं कि जिसको अल्लाह ने मुखलस कर लिया हो उस पर इख्तियार नहीं, इख्तियार उसे किसी भी इंसान पर नहीं है, इन्ना इबादी लैसा लका अलैहिम सुल्तान इल्ला मन तबअका मिनल गावीन, सिवाय उनके जो खुद तेरी पैरवी करें, खुद गावीन में से हो, खुद उनके अंदर गवाह हो, खुद उनके अंदर सरकशी हो, खुद वो जो है वो अपनी नस परस्ती की तरफ माइल हो, ना वो आप तो तेरी पैरवी करेंगे, उनको तू जिधर चाहे ले जा, जिस खाई में ले जा चाहे ले जाके उनको फेंक दे,
और जिस जहन्नुम के जिस वादी में चाहे उनको गिरा दे, मुझे उससे दिलचस्पी नहीं, लेकिन यह कि मेरे किसी बंदे पर तुझे इख्तियार हासिल नहीं होगा। वह इन जहन्नम ला मौइदुहुम अजमईन, और फिर जहन्नम ही उन सब का ठिकाना होगा, सबका जो भी तेरी पैरवी करेंगे। लहा समा तो अबवाब, उस जहन्नम के सात दरवाजे हैं, लिकुल बाबी मिनहुम जुजुम मकसूब, और हर उनमें से हर दरवाजे के लिए हमने एक उसका नसीब मुकर्रर कर रखा है कि इतने जिन इतने इंसान इससे जाएंगे। हो सकता है कि वो बड़े बड़े कबीरा गुनाहों के हवाले से कि ये लोग जो है जो इन गुनाहों में मुलव्वस होंगे वो इस दरवाजे से जाएंगे, जो इन गुनाहों में मुलव्वस होंगे वो इससे जाएंगे। वल्लाहु आलम। इन्नल मुत्तकीन फी जन्नातिन व उयून, अब वही साइमल्टेनियस कंट्रास्ट कि जब जहन्नम वालों का तस्करा हुआ तो मुत्तकीन का भी, और जो अहले तकवा होंगे फी जन्नातिन व उयून वो होंगे जन्नतों में, बागात में और चश्मों में। उदखुलूहा बिसलामिन आमिनीन, उनसे कहा जाएगा दाखिल हो जाओ इन बागात में पूरे अमन के साथ, कोई खौफ नहीं, कोई अंदेशा नहीं। व नज़ाना माफी सुदूरहिम मिन गिल्लिन, ये मज़मून पहले भी आ चुका है, और हम निकाल देंगे उनके दिलों में से जो कुछ कुदूरत होगी, अहले ईमान की आपस में कोई शिकवा कोई शिकायत किसी से, कोई तकद्दुर हो, कोई हो, कोई गिल हो, वह हम निकाल देंगे। अला सुरुरिन मुतकाबिलीन, वो बैठे हुए होंगे तख्तों के ऊपर एक दूसरे के आमने सामने। जब किसी से नाराजगी हो तो आदमी आंखें चार नहीं करता बल्कि नजर चुरा जाता है, लेकिन जब कोई ऐसी बात नहीं दिल साफ है तो आमने सामने बैठ के गुद को बातें करेंगे, सींग आई टू आई। मुतकाबिलीन ला यमस्सुहुम फीहा नसबुन, उन्हें नहीं पहुंचेगी उसमें ना तो कोई तकान, वमा हुम मिन्हा बिमुखरजीन, ना फिर वो अब इससे निकाले जाएंगे। जब अहले जन्नत जन्नत में दाखिल होने के बाद किसी का वहां से निकलने का इम्कान नहीं। नब्बे इबादी, ए नबी मेरे बंदों को बता दीजिए, अन्नी अनल गफूर रहीम, कि मैं यकीनन गफूर हूँ रहीम हूँ, मेरी असल शान तो ये है, लेकिन वह अन्न अजाबी हो अजाबुल अलीम, मेरी एक दूसरी शान भी है, और वो ये है कि मेरा अजाब तो वो भी बहुत दर्दनाक अजाब है। लिहाजा कोई आदमी जो है वो नडर ना हो जाए, निचंत ना हो जाए, वो मेरी मगफरत की उम्मीद भी रखे, मेरी रहमत से आस भी लगाए रखे, लेकिन यह कि मेरे अजाब से डरता भी रहे। बैनल खौफ वर रजा, ये कैफियत रहनी चाहिए। वह नब्बे हूँ मनजैफ़ इब्राहिम, और ज़रा इनको बता दीजिए हालात इब्राहिम के जो मेहमान आए थे उनसे, उनके बारे में, वही जो पहले हम पढ़ चुके हैं सूरह हूद में। इस दखल अलैहि फ़क़ालु सलामा, जब वो दाखिल हुए हज़रत इब्राहिम के यहाँ मकान पर आए, उन्होंने कहा सलाम, काला इन्ना मिनकुम वजलून, तो हज़रत इब्राहिम ने कहा कि हमें तो तुमसे कुछ खौफ आ रहा है, आप लोग कौन हैं, ज़रा अपनी आइडेंटिटी बताइए। कालू ला तो जल इन्ना नुबशरुक बिग़ुलामिन अलीम, उन्होंने कहा कि नहीं डरिए नहीं, हम तो आपको एक बड़े साहिब इल्म बेटे की बशारत देने आए हैं। काला बशर तुमूनी अला मसनी अल किबर फबिमा तुबशरून, तो हज़रत इब्राहिम ने फरमाया कि ये क्या बशारत आप मुझे दे रहे हैं, इसके बावजूद अला, यहाँ अला रग़म के मानी में, इसके बावजूद कि मुझ पर बुढ़ापा तारी हो चुका है, तो सरा सोच समझ के बशारत दीजिए, कहीं गलती तो नहीं लगी है आपको। कालू बशरना का बिल हक, उनका नहीं, हमने बशारत आपको दी है हक के साथ, कतई और हकीकी बात है, शुदनी अमर है, ये होकर रहने वाला है। फला तकुम मिनल कानतीन, तो इब्राहिम आप तो फिर नाउमीद लोगों में से तो ना हो जाइए, मायूस ना हो जाइए। काला वमन यकनुत वमन यकनतु मिन रहमत रब्बिही लद्दाल्लून, तो हज़रत इब्राहिम ने कहा कि हाँ ये बात तो आप सही कह रहे हैं, अल्लाह ताला की रहमत से मायूस तो सिर्फ वही हो सकते हैं जो गुमराह हों। अल्लाह की कुदरत, अल्लाह की रहमत, ऐन बुढ़ापे में अल्लाह मुझे औलाद दे दे, 87 उम्र की बरस की उम्र में बेटा दे दे, जैसे उसने हज़रत याहिया की वालदा को जो कि बिल्कुल बांझ रही सारी उम्र, और हज़रत ज़करिया जो हैं बहुत बूढ़े हो चुके थे, इसी तरीके से मामला यहाँ भी हुआ है। काला फ़मा ख़त्बुकुम अय्युहल मुरसलून, अब उन्होंने पूछा कि ए फरिश्तादो, ए जो भेजे गए हो एलची हो, तुम्हारा क्या मामला है, यानी किस कदर जा रहे हो, क्या कसद है, क्या इरादा है। कालू इन्ना उरसलना इला कौमी मुजरमीन, उनका कि हमें भेजा गया है एक मुजरिम कौम की तरफ, इल्ला आला लूत, सिवाय आले लूत, लूत के घर वालों को, उसके घर वालों को तो हम बचा लेंगे, इन्ना ला मुनज्जूह मजमईन, उन सबको हम बचा लेंगे, निजात देंगे। इल्ला मराता, इसमें भी एक इस्तिस्ना है सिवाय उसकी बीवी के, कद्दरना इन्नहा लमिनल गाबिरीन, हमने ये अंदाज़ा कर लिया है, ये अंदाज़ा है कि वो जो है पीछे रहने वालों में से होगी। फलम्मा जा आल लूत अल मुरसलून, तो जब ये लूत के घर पहुँचे ये फरिश्तादे भेजे हुए अल्लाह की तरफ से एलची जो आए थे, काला इन्नकुम कौमुन मुनकरून, वही बात हज़रत लूत ने फरमाई कि आप लोग कुछ अजनबी से लोग हैं, मैं आपको जानता नहीं, आप कौन लोग हैं, कहाँ से तशरीफ़ लाए हैं। कालू बल जेना का बिमा कालू फे यमतरून, उनका नहीं बल्कि हम तो वो शय लेकर आए हैं आपके पास जिसके बारे में ये यहाँ के रहने वालों को शक था।
आप जब कहते थे कि अगर तुम बाज नहीं आओगे, इन खबीस फेल को नहीं तर्क करोगे, शिरक से बाज नहीं आओगे तो तुम पर अल्लाह का अजाब आएगा, ये उसमें शक करते थे, मजाक उड़ाते थे। अब वो शय हम लेकर आए, वह अतैना का बिलहक वन्ना लसादिकून, अब हम अल्लाह ताला के आखिरी फैसले के साथ, कतई और शुदनी फैसले के साथ आए हैं और हम सच्चे हैं, जो बात हम कह रहे हैं वो दुरुस्त है। फासले बहल का बेकत मिन लैल, तो आप अपने घर वालों को लेकर निकल जाइए रात के एक हिस्से में कि अभी रात बाकी हो, सुबह होने से पहले पहले निकल जाइए। वह तबे अदबारा हूँ, और आप भी उनके पीछे पीछे जाइए। वला यल्तफित मिनकुम अहदुन, और कोई आप में से पीछे मुड़कर अब देखे नहीं, यानी कोई दोस्ती कोई याद आ रही हो, कोई ताल्लुकात अब जो है वो सता रहे हों दिल को। वमजू है सतू मरूर, और अब चले जाइए वहाँ जहाँ आपको हुक्म हुआ है। वह कदैना इलैह है, और ये बात हमने उसको बता दी, ये फैसला हमने कन्वे कर दिया उसे, ज़ालिक अल-अम्र, ये फैसला, अन्न दाब रहा उलाए मक्तूउ मुस्बहीन, कि इन लोगों की जड़ सुबह होते ही काट दी जाएगी, यानी ये कि इस पूरी कौम को तहस नहस कर दिया जाएगा, दोनों शहर जो है नसीम मनसिया कर दिए जाएंगे, यहाँ कोई एक मुतनफ़िस भी नहीं बचेगा। वजा अहलुल मदीनत यस्तबशिरून, और अब आए लोग, वो दौड़े हुए बदमाश लोग जो हैं वो खुशियाँ मनाते हुए आए कि बड़े खूबसूरत लड़के जो हैं आज मेहमान होकर आए हैं लूत के यहाँ, तो हमारे लिए बड़ा अच्छा मौका है। काला इन्नहा उलाए ज़ैफी फला तफ़ज़हून, हज़रत लूत ने उनसे कहा ये देखो मेरे मेहमान हैं, मुझे रुस्वा न करो। वत्तकुल्लाह वला तुहज़ून, अल्लाह का तकवा इख्तियार करो और मेरी लिए मेरी बेआबरूई मत करो। कालू अवलम ननहकानिल आलमीन, उन्होंने कहा कि देखो लूत, हमने तुम्हें तमाम जहानों वालों से रोका हुआ नहीं है कि तुम ठेका मत लो किसी का, हम जिसके साथ जो चाहें करें, तुम कौन होते बीच में आने वाले, तुमको ठेकेदार बन गए हो पूरी दुनिया के। अब अलम ननहा का, क्या हमने मना किया तुम्हें, नहीं किया तुम्हें कि तमाम जहान वालों की हिमायत में ना खड़े हो जाया करो। काल हा उलाए बनाती तुम फाइलिन, उनका ही मेरी बेटियां हाजिर हैं, अगर तुम्हें कुछ करना ही है तो ये कि दोहरा अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए जो जोड़े बनाए हैं तो वो तो औरतें हैं, तो वह मैं अर्ज कर चुका हूँ, इससे मुराद ये भी ली गई है कि मेरी कौम की जो ये बेटियाँ हैं तुम्हारे घरों में पड़ी हैं जिनको तुमने छोड़ा हुआ है, असल में तो तुम्हारे लिए अल्लाह ताला ने वो फितरी रास्ता बनाया था, या ये कि उन्होंने इतमाम हुज्जत के लिए, जिसको कहते हैं पंजाबी में बुरे को घर पहुंचाना, या आखिरी बात भी कही हो कि मैं ऐसा ही अगर कोई मामला है तो कोई दो बड़े सरदार जो हैं उन्हें कहा हो कि मैं अपनी बेटियों का निकाह तुमसे किए देता हूँ, तुम्हें अगर कोई इस तरह की कोई हाजत है। लामरो का इन्नहुम लफी सकरत हिम या महू, तो उन्होंने ये अल्लाह ताला की तरफ से है, कसम है तेरी जान की, वो लोग तो अपने उस नशे की हालत में बदमस्त थे और बिल्कुल अंधे हो गए थे, उम ऐन मीम हे वाला उम है ये, दिल के अंधे हो चुके थे। फाखजत हम सहत मुशरकिन, तो फिर उन्हें आ पकड़ा एक चिंगाड़ ने उजाला होने के वक्त, मुशरक ये मशरक नहीं है, मुशरक है, मशरक है उजाले की जगह, सुबह जहां से निकलती है वो मशरक है, शर्क के मानी जो है असल में वो रोशनी है, तो इसी से ये मुशरकिन सुबह होने का वक्त, सूरज निकलते वक्त जब उजाले का वक्त हुआ तो उनको एक चिंगार ने आ पकड़ा। फजालना आलिया साफिला, तो हमने उसके ऊपर वाले हिस्से को निचला बना दिया, यानी तलपट कर दिया, वो गिरी पूरी बस्ती जो है वो उठाकर पटक दी गई कि छतें नीचे और उसकी जो बुनियादें थी वो ऊपर। वह अमतरना अलही हिजारत मिन सिज्जील, और फिर हमने उन पर बारिश बरसाई, सिज्जील मिट्टी के कंकरों की बारिश। इन नफीजा आयातिल मुतवस्मीन, यकीनन इसमें निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो हक के मुतलाशी होते हैं। ये जो इस्म का लफ्ज़ है अलिफ सीन मीम, और अलिफ जो है इसमें इधर हकीकत जो असल इसका हरूफ असलिया में से नहीं है, सीन मीम है असल, ये होते हैं अलामत, इस्म के माने भी अलामत है, ये मेरा नाम है, ये आपका नाम है, ये अलामत है कि जिससे मेरे नाम से आप पहचानते हैं। तो जो लोग अलामतों से मुतवस्म बाब तफाउल बन जाएगा, जो अलामतों से हकीकत को पहचानना चाहें, जो आयात आफाकिया आयात तारीखिया आयात अनफुसिया आयात कुरानिया से हकीकत को जानना चाहें, इन नफी ज़ालिक लआयात लिलमुतवस्मीन व इन्नहा लबिसबील मुकीम, और वो जो बस्तियाँ थीं वो सीधी राह पर वाकई हुई थीं, यानी ये सीधा रास्ता था जो यमन से जाता था फिलिस्तीन तक, मेडिट्रेनियन के साहिल तक, और ये सीधा रास्ता था कैरवान रूट, मशरिक व मगरिब के दरमियान यही लिंक था, स्वेज कैनाल थी नहीं, और अभी ये रास्ता जो था राउंड द केप ऑफ गुड होप, ये तो कहीं जाकर 1498 में वास्को डी गामा ने तलाश किया है, तो ये रास्ता मालूम ही नहीं था, स्वेज कैनाल थी नहीं, तो सारी जो मशरक और मगरिब की ट्रेड होती थी वो ये थी कि हिंदुस्तान और चीन और ये जावा मलाया वगैरह जो है ये हिंद चीनी के जितने ये सब सामान आता था यमन के साहिल पर,
یورپ کے سارے ممالک کا سامان آ جاتا تھا شام کے ساحل پر، فلسطین کے ساحل پر. اب ان دو کے درمیان یہ قافلے چلتے تھے، یہ کیروانز تھے کہ جو یہاں سے لے کر سامان ادھر، ادھر کا سامان ادھر. تو یہ راستہ ہے امام مقیم، سبیل المقیم اس کو کہا گیا، سیدھا راستہ، سیدھی شاہراہ. اسی پر یہ اصحاب ہجر کے بھی مسکن تھے، اسی پر پھر یہ اصحاب مدین کے بھی تھے، اور یہ بستیاں بھی اسی راستے پر واقع ہوئی تھیں. ان فی ذلک لآیۃ للمومنین، یقیناً اس میں نشانی ہے اہل ایمان کے لیے. و ان کان اصحاب الایکۃ لظالمین، اسی طریقے سے جو بن والے تھے مدین والے وہ بھی بہت ظالم تھے. یہ ایکا کا لفظ بھی ان کے لیے آیا ہے، یہ مدین والے. فانتقمنا منہ، یہاں پہ صرف تذکرہ ہو رہا ہے، یہاں تذکرہ آپ نے دیکھا کہ صرف حضرت لوط علیہ السلام کا ہوا ہے اس انباء رسل کے انداز میں، باقی حضرت ابراہیم کا تذکرہ ہو گیا ہے وہ وہی ہے قصص النبیین کے انداز میں، باقی یہاں پر جو تذکرے ہو رہے ہیں یہ بھی صرف ذکر ہے، یہ انباء رسل کا ذکر ہے. کہ جیسے حضرت شعیب، لیکن شعیب کا نام نہیں یہاں آیا، بلکہ یہ کہ صرف یہ کہ مدین والے. فانتقمنا منہم، ان سے بھی ہم نے انتقام لیا. وَإِنَّهُمَا لَبِ اِمَامٍ مُبِينٍ، اور یقیناً وہ بھی، یہ دونوں جو بستیاں ہیں کھلے راستے پر واقع ہوئی ہیں، وہی راستہ جو میں نے ابھی آپ کو بتایا ہے. وَلَقَدْ كَذَّبَ أَصْحَابُ الْحِجْرِ الْمُرْسَلِينَ، اصحاب الحجر یہ قوم سمود کا دوسرا نام ہے، وہ علاقہ جو ہے جہاں یہ قوم سمود آباد تھی اس کو علاقے کو حجر بھی کہتے ہیں، جیسے کہ وہ علاقہ جہاں قوم عاد آباد تھی اسے احقاف کہتے ہیں. اس علاقے کا نام احقاف تھا، قوم کا نام عاد تھا، جو رسول بھیجے گئے وہ ہود تھے. اس علاقے کا نام حجر ہے، قوم کا نام سمود ہے، جو رسول بھیجے گئے وہ حضرت صالح تھے علیہ الصلوۃ والسلام. وَلَقَدْ كَذَّبَ أَصْحَابُ الْحِجْرِ الْمُرْسَلِينَ، اسی طرح ہجر والوں لوگوں نے بھی، اس علاقے کے لوگوں نے بھی جھٹلایا بھیجے ہوئوں کو، رسولوں کو. ان میں سے بہت سے نبی ہوں گے، پھر بعد میں اللہ نے آخری جو ہے حضرت صالح علیہ السلام کو بھیجا رسول کی حیثیت سے. وَآتَيْنَاهُمْ آیَاتِنَا، انہیں ہم نے اپنی آیات دیں. ان کو تو خاص طور پر جو ہے وہ اتنی حصی نشانی دکھائی گئی، ایک وہ جو اونٹنی کا معاملہ، حضرت صالح کی اونٹنی کا معجزہ. فَكَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ، لیکن وہ ان سے منہ ہی پھیرتے رہے، اعراض ہی کرتے رہے. وَكَانُوا يَنْحِتُونَ مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا آمِنِينَ، اور وہ پہاڑوں کو تراش کر اپنے لیے بڑے امن والے گھر بناتے تھے. یہ گھر آج بھی موجود ہیں، میں خود بھی ایک مرتبہ گیا ہوں اور دیکھ کر آیا ہوں اس پورے علاقے کو. فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ مُصْبِحِينَ، تو انہیں بھی آ پکڑا ایک چنگھاڑ نے صبح کے وقت. فَمَا أَغْنَى عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، تو کچھ نہ کام آ سکا ان کے، وہ ساری کمائی جو انہوں نے کی تھی، جو کچھ انہوں نے مال اسباب جمع کیا تھا عذاب الہی سے بچانے میں، کچھ بھی مفید ثابت نہ ہوا. تو اس سورہ مبارکہ میں گویا کہ حضرت شعیب کا نام لیے بغیر ان کا ذکر آ گیا، حضرت صالح کا نام لیے بغیر ان کا ذکر آ گیا، حضرت لوط کا ذکر جو ہے وہ نام کے ساتھ آیا. تو تین تو ہیں وہ انباء رسل میں سے، اور ایک حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر، وہ اسی انداز میں جس انداز میں کہ سورہ ہود میں اس سے پہلے آ چکا ہے. اب جو آخری 15 آیات ہیں اس سورہ مبارکہ کی، وہ بڑی اہم ہیں دعوت دین کے اعتبار سے، اور جس حالت میں کہ اس وقت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے. اور اس سے بھی آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ یہ خاص اس دور میں نازل ہوئی ہے جبکہ حضور کی دعوت جو ہے ابھی ابتدائی مراحل میں تھی، اور ابھی آپ کو، پہلے تو آپ کی دعوت کا دور تھا کہ آپ پرسن ٹو پرسن دعوت دے رہے تھے، علل اعلان اس معنی میں نہیں، ڈنکے کی چوٹ نہیں، بلکہ جن سے تعلق تھا، جن سے دوستی تھی، جن سے پرانی واقفیت تھی، جسے آپ کہیں گے کہ پرسن ٹو پرسن جو ہے دعوت چل رہی تھی. اگرچہ کوئی دور بھی حضور کی دعوت میں انڈر گراؤنڈ دور کا نہیں آیا ہے، خفیہ دعوت ایک دن کے لیے بھی نہیں. بعض لوگ اس دور میں، بعض تحریکیں ایسی ہیں کہ جو اس کو خفیہ سے تعبیر کرتی ہیں کہ انڈر گراؤنڈ موومنٹ تھی، تو یہ غلط ہے. انڈر گراؤنڈ دعوت کا حضور کی دعوت میں سیرت میں ایک دن بھی نہیں ہے. البتہ یہ ضرور ہے کہ جیسے ایک نیچرل، ایک تدریج ہوتی ہے، اس کے اندر ایک ترقی ہوتی ہے کسی معاملے کے اندر، پہلے آپ نے ذاتی جن سے تعلقات تھے، حضرت ابوبکر بہت پرانے دوست تھے، ان سے سب سے پہلے ان سے بات کی ہے، گھر میں حضرت خدیجہ جو آپ کی اہلیہ تھی ان سے بات کی، حضرت علی ہیں جو چچا زاد بھائی ہیں بلکہ زیر تربیت ہیں، زیر کفالت ہیں، ان سے بات کی ہے، اپنا جو غلام تھا جسے آزاد کر کے منہ بولا بیٹا بنایا ہوا ہے اس سے بات کی، اس طریقے سے پرسن ٹو پرسن. لیکن پھر یہ کہ تقریباً 3 سال کے بعد پھر آپ کو حکم ہوا کہ اب آپ ڈنکے کی چوٹ، علل اعلان دعوت شروع، وہ آیت اس صورت مبارک میں آ رہی ہے. وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا إِلَّا بِالْحَقِّ، اور ہم نے نہیں بنایا، تخلیق فرمایا آسمانوں کو اور زمین کو اور جو کچھ ان کے مابین ہے مگر حق کے ساتھ. پرپز فل کریشن ہے یہ پرپز لیس نہیں ہے، ایٹ رینڈم نہیں ہے، یہ کوئی
खिलंडरे का खेल नहीं है जैसे कि हिंदू माइथोलॉजी में है, राम की लीला है, जैसे कोई बच्चा है खेलता है। अब बच्चे के खेलने में कोई हिकमत थोड़ा ही होती है, उसने एक एक खिलौना उठाया और पटक दिया, फिर कोई दूसरा उठाया फिर पटक दिया फिर पहला उठा लिया, अब इसमें कोई हिकमत तो नहीं है। इसी तरीके से राम जी जो है खेल रहे हैं, जिसको चाहते हैं तख्त से उठा कर ज़मीन पर पटक देते हैं, जिसको चाहते हैं वो जो तेला क्या वो तेली उसको उठा के वो राजा बना देते हैं। तो ये खेल है राम का, राम की लीला है ये। तो ये तसव्वुर इस्लाम में नहीं है, ये कायनात की तख्लीक बिलहक है। रब्बना मा खलक्ता हाज़ा बातिला सुबहानका फ़क़िना अज़ाबन नार, तेरी ज़ात इससे बहुत आला और अरफा है, पाक है कि तेरे बारे में ये गुमान किया जाए कि तूने ये कायनात ऐसे ही बना दी खेलने के लिए और ये कोई आप तेरा मशगला है। नहीं, वमा खलक न समावात वल्लर्द वमा बैनहुमा इल्ला बिलहक व इन्नस साअता लआतियतुन। इस हक का फैसला ये है, इस हक का मंतकी नतीजा ये है कि क़यामत आकर रहे, इसलिए कि बाकी तमाम चीज़ें तो इंसानों के लिए पैदा की गई हैं, उनकी सारी तौजीह यही हो जाएगी इंसान काहे के लिए पैदा किया गया, और ख़ास तौर पर इंसान में जो अखलाकी हिस रखी गई है। बाई वेरी नेचर, बाई हिज वेरी नेचर ही नोज दिस इज गुड दिस इज ईवल। ये जो उसके अंदर एक शऊर है, एक तमीज़ है, ये ईवल है ये गुड है, ये अच्छा है ये बुरा है। अब इसका नतीजा क्या निकल रहा है, यहाँ तो उल्टे नतीजे निकलते हैं, बहुत से अच्छे लोग जो हैं उन्हें फाके आ रहे होते हैं और बहुत बदमाश जो हैं वो यहाँ पे ऐश कर रहे होते हैं। तो यकीनन कोई और ज़िंदगी होनी चाहिए और यकीनन कोई दिन होना चाहिए कि जिसमें भरपूर हिसाब किताब हो जाए, नेकोकारों का हिसाब किताब हो जाए और फिर उनकी ज़िंदगी ऐसी हो कि भरपूर सिला उन्हें उनका मिल सके, और बदकारों की बदकारियों का हिसाब किताब हो जाए और फिर ऐसी ज़िंदगी हो, ऐसा निज़ाम हो कि उन्हें पूरी सज़ा मिल सके। तो ये गोया कि हक का तकाजा है। वमा खलकना समावात वल्अर्द वमा बैनहुमा इल्ला बिलहक व इन्न साअता लआतियतुन, क़यामत आकर रहेगी। फसफहिस सफल जमील, तो ऐ नबी आप ज़रा अभी खूबसूरती के साथ दरगुजर से काम लीजिए, यानी ये कि ये मुजरिम कहीं भाग के नहीं चले जाएंगे, हमारी पकड़ से निकल नहीं जाएंगे, क़यामत आएगी ये कैफर किरदार को पहुँच जाएंगे, अभी आप ज़रा तहम्मुल कीजिए, सब्र से काम लीजिए। फसफही सफल जमील, अभी हमारी मर्जी इसमें है कि हम इनकी रस्सी दराज करें, ये जो कुछ कह रहे हैं बर्दाश्त कर लीजिए, सुन लीजिए, सुना अनसुना कर दीजिए, ये जो आप सब्र करेंगे इससे आपके दर्जात बुलंद होते चले जाएंगे। लेकिन फौरी तौर पर आपके दिल में अगर ये ख्याल पैदा होने भी लगे बरबिनाए तब बशरी के इन्हें सजा मिलनी चाहिए, ये बदबख मुझे क्या कह गया, अभी ये मुझे पागल कह गया और ये मुझे जो है साहिर कह गया या मशहूर कह गया, नहीं। फसफही सफल जमील, अभी ज़रा आप खूबसूरती के साथ चश्म पोशी कीजिए, नज़रअंदाज कीजिए। इन रब्बका हुवल खल्लाकुल अलीम, यकीनन आपका रब जो है वो वही है जो पैदा करने वाला है, खल्लाक है, और जाहिर बात है जिसने पैदा किया है वो जानता भी है। सूरह मुल्क में हम पढ़ेंगे अला यालम मन खलक वहुवल लतीफुल खबीर, क्या उसी के इल्म में नहीं होगा जिसने पैदा किया है, वो तो जानता हर शय को। अब ये घड़ी जिसने बनाई है उसे तो मालूम है इसमें कौन कौन सा पुर्जा है, कहाँ कहाँ है, उसके अपने हाथ का इसके अंदर जो है टिकाया गया है, मैं वाकिफ नहीं हूँ इसके अंदर क्या कुछ है, लेकिन घड़ी का बनाने वाला तो जानता है। अला यालम मन खलक, क्या वही ना जानेगा जिसने पैदा किया, वह हुआ खल्लाकुल अलीम, वो तो खल्लाकुल अलीम है। वलकद आतैना कसब मिनल मसानी, दिलजोई के लिए हुजूर से फरमाया और हमने आपको दी हैं वो सात आयतें जो आपका वजीफ़ा है, दोहरा दोहरा कर पढ़ते रहा कीजिए, दोहरा दोहरा कर पढ़ते रहा कीजिए। इस पर तकरीबन इजमा है उम्मत का कि इससे मुराद है सूरह फातिहा, सात आयतें जो बार बार पढ़ी जाती हैं। अब आप देखिए कि हर शख्स जो नमाज पढ़ता है दिन में कितनी मरतबा सूरह फातिहा पढ़ रहा है, हर नमाज में कितनी मरतबा पढ़ रहा है, दोहरा दोहरा कर दोहरा दोहरा कर। ये आयत जो है, जैसा कि हमने जब सूरह फातिहा पढ़ रहे थे, मन लम यकरा बेफातिहतिल किताब ला सलात अल मन लम यकरा बेफातिह, उसकी की नमाज ही नहीं है, नमाज का जुज़्व लाजिम है, बल्कि कसम तो सलात बैनी व बैन अब्दी निस्फैन वाली हदीस मैंने आपको सुनाई हदीस कुदसी, तो वो तो असल असलात है ही सूरह फातिहा। वल कुरान अज़ीम, और यही बड़ा कुरान है, यानी ये अपनी अहमियत के एतबार से, अपनी फजीलत के एतबार से खुद अपनी जगह पर सूरह फातिहा एक कुरान अज़ीम का दर्जा रखती है, इसीलिए इसको असासुल कुरान भी कहा, इसको काफिया भी कहा, शाफिया भी कहा गया, ये उम्मुल कुरान भी है। वलकद आतैना का, नबी हमने इतनी बड़ी बड़ी दौलतें आपको दी हैं, ये क्यों गिनाया जा रहा है ये ज़रा आगे आपको मालूम हो जाएगा, क्योंकि बहरहाल हुजूर को ये एहसास होता था या नहीं होता था, देखने वालों को तो एहसास होता था। अबू जहल मालदार है, वलीद बिन मुग़ीरा इतना बड़ा चौधरी है, ये मोहम्मद तो यतीम थे, कोई माल दौलत इनके पास नहीं, कोई इनकी हैसियत नहीं, हाँ कुछ अरसे से कुछ खा पी भी रहे हैं तो बीवी का माल है, अपना तो नहीं है,
ये उनकी निगाहों में जो उनके मेयारात थे, जो उनके अंदाजे थे सोचने के, वो तो ये थे। इस हवाले से यहां बज़ाहिर हुज़ूर से खिताब है, लेकिन असल में उनको बताया जा रहा है कि बदबख्तो तुम्हें क्या मालूम हमने इनको कितनी बड़ी दौलत दी है। वलकद आतेना का सबअ मिनल मसानी वल कुरान अल अज़ीम, हमने इनको वो सात आयतें अता की हैं। एक हदीस के मुताबिक जैसी आयत ना कुरान में उतरी कोई और इसके मिसल, और ना तौरात में ना इंजील में। ये सूरह फातिहा है। वलकद आतेना का सबअ मिनल मसानी वल कुरान अल अज़ीम वला तमुद्दन्ना ऐनैका इला मा मत्तअना बिही अज़वाजन मिन्हुम, तो ऐ नबी आपकी निगाहें ना उठें उस साजो सामान की तरफ जो हमने इनको अता किया है। अबू जहल को अगर दे रखा है, वलीद बिन मुगीरा को दे रखा है, और बड़े सरदारों को दे रखा है, उनकी जायदादें हैं। वलीद बिन मुगीरा के बागात ताइफ में भी हैं, उसकी जायदाद ताइफ में भी है, मक्के में भी है। आपकी निगाह उधर उठे ही ना। परे काह के बराबर, जैसा कि एक हदीस में आता है कि दुनिया माफिया की हैसियत अगर अल्लाह की निगाह में एक मच्छर के पर के बराबर भी होती तो अल्लाह किसी काफिर को एक घूंट पानी भी इस दुनिया से ना देता। जो अल्लाह का मानने वाला और जानने वाला, अल्लाह को जानने वाला हो, तो उसकी निगाह में तो फिर इस दुनिया माफिया की वही वक़्त होनी चाहिए, वो मुतासिर ना हो यहाँ की चमक दमक से। आपकी निगाह उठे ही ना। ला तमुद्दन्ना का इला मामताना भी अज़वाजा मिन्हुम, इनको जो हमने दे रखा है साजो सामान और ज़ेबाइश और आराइश जो है, आपकी निगाहें इधर ना उठे। वला तहज़न अलैहिम, और अब देखिए इनके ऊपर जो भी अब अज़ाब आएगा या जिस अज़ाब के मुस्तहिक हो रहे हैं, आप उस पर गम भी ना खाइए। ठीक है, ये आपका कुनबा है, कबीला है, अब अबू लहब आपका चचा भी है, लेकिन ये कि आप गम ना कीजिए। आप वक्फिस जनाह कलिल मोमिनीन, और आप अपने कंधों और बाजुओं को ज़रा झुका कर रखिए अहले ईमान के लिए। ये हमारे फ़ुकरा जब आते हैं, ये जो ग़ुलाम तबके से जो लोग आए हैं, ये लोग जो गिरे पड़े तबकात से ताल्लुक़ रखते हैं, जब ये आपके पास आएँ तो आप उनका इस्तकबाल कीजिए। फ़कुल सलामुन अलैकुम कतबा रब्बुकुम अला नफ्सिहि रहमा, तो इस अंदाज़ में उनका इस्तकबाल कीजिए, उनके सामने तवाज़ो कीजिए, उनके सामने अपने कंधों को झुकाइए। वक़्फ़िस जनाहक लिल मोमिनीन, यही मज़मून एक मरतबा फिर सूरह ताहा के अंदर आएगा। वक़्फ़िस जनाहक लिमन तबअका मिनल मोमिनीन, अहले ईमान ये जो आपकी पैरवी कर रहे हैं, आप अपने ज़रा कंधे उनके सामने झुका कर रखिए। या ये हुक्म दिया गया है औलाद को वालिदैन के बारे में, अगली सूरत में आ जाएगा सूरह बनी इसराइल में, कि उनके लिए अपने कंधों को अपने बाजुओं को ज़रा झुका कर रखा करो। वालदेन के सामने तन कर ना खड़े हो कि कंधे जो हैं उठे हुए हैं, बल्कि कंधे ज़रा दबा कर। वक़्फ़िस जनाहक लिल मोमिनीन वक़ुल इन्नी अना नज़ीरुल मुबीन, और कह दीजिए कि मैं तो सिर्फ खबरदार करने वाला हूँ, खुल्लम खुल्ला खबरदार करने वाला, मेरी इसके सिवा कोई जिम्मेदारी नहीं है। कमा अंज़लना अलल मुक्तसिमीन, जैसे कि हमने नाजिल किया है उन पर कि जिन्होंने तकसीम कर लिया है। अल्लज़ीन जालुल कुरान अज़ीम, कुरान को उन्होंने बोटलियां बना लिया है, उसको तोड़ के टुकड़े कर दिया है। अब इसके अंदर दो राय हैं, एक तो ये कि इस कुरान से मुराद यही कुरान है, और मजाक उड़ाया करते थे लोग, ये जो भी थे अबू जहल और उसके साथी, भाई फ़लाँ सूरत तो मेरी है, वो तुम्हें ले जाऊँगा, वो फ़लाँ सूरत जो मोहम्मद कहता है वो तुम ले जाना, वगैरह वगैरह आपस में वो तकसीम करते थे हंसी मजाक में। तो इस हवाले से इन्होंने कुरान को बोटियाँ बनाकर अपने अंदर तकसीम करना शुरू कर दिया है। एक राय यह है, मुझे वो ज़्यादा करीने कयास मालूम होता है, कि कुरान के लफ्ज़ का इतलाक तौरात पर भी हुआ है, कि ये कुरान वो है जो मोहम्मद पर नाजिल हुआ। वला बिल्लज़ी बैना यदै है, एक और जगह हम आगे चलकर देखेंगे, वो कुरान जो इससे पहले था, और वो गोया कि वो तौरात थी, अल्लाह की किताब। तो जिस तरीके से तौरात के टुकड़े टुकड़े कर दिए थे यहूद ने, और करातीसा तजअलूनहु करातीसा तुबदूनहा व तुख्फूना कसीरा, ये हम पढ़ चुके हैं सूरह अनाम की आयत नंबर 91 में। तो जैसे कि टुकड़े टुकड़े कर और कुछ हिस्सा जाहिर किया, कुछ छुपाया, तो इन दोनों की राय है, वो मैंने आपके सामने पेश कर दी। फवरब्बिका लनसअलन्नहुम अजमईन, तो तेरे रब की कसम ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन सब को हम जमा करके रहेंगे। अम्मा लनसअलन्नहुम अजमईन, हम इनसे पूछ कर रहेंगे, ये लफ्ज़ वही आ गया है, फलनसअलन्नल्लज़ीना उर्सिला इलैहिम वलनसअलन्नल्मुरसलीन, ये जो सूरह आराफ की आयत नंबर 6 थी, हम लाजमल पूछ कर रहेंगे उनसे भी जिनकी तरफ रसूलों को भेजा गया, और उनसे भी कि जिनको रसूल बनाकर भेजा गया। फवरब्बिका लनसअलन्नहुम अजमईन, तो आपके रब की कसम हम इन सबसे पूछ लेंगे, हिसाब किताब ले लेंगे, ये थोड़े से वक्त की बात है, आप जरा सब्र कीजिए। अम्मा कानू यामलून, जो कुछ के ये कर रहे थे, फसदा बिमा तुमर, ये है वो आयत। अब डंके की चोट अल ऐलान कहिए जिस चीज़ का आपको हुक्म हुआ है। ये जब हुक्म आया हुजूर को, तो फिर आप कोहे सफा पर खड़े हुए, और फिर आपने वहाँ, अगरचे जाहिर बात है कि इसका कोई इम्कान नहीं था कि आप नंगे हो जाते, लेकिन जो वहाँ का रिवाज था वो ये था
कि अगर किसी शख्स के पास कोई ऐसी खबर आती थी कि फलां कबीले के लोग जो हैं आज रात हमारे ऊपर हमला करेंगे, शब खून मारेंगे, अब कैसे लोगों को बताएं, कोई कम्युनिकेशन मास मीडिया तो है नहीं, कैसे खबर दें, क्या करें। तो वो ये करता था कि वो शख्स कपड़े उतार के मादरजात ब्रहना होकर किसी ऊंची जगह खड़ा हो जाता था ताकि हर तरफ से लोग देख लें कि एक नंगा आदमी खड़ा है। नजीर उनियान कहते थे उसे, नंगा खबरदार करने वाला। अब जहां तक उसकी आवाज जा रही है, आवाज लगाता था वाह सबाह, हाय वो सुबह जो आना चाहती है, आया चाहती है, इसलिए कि सुबह के वक्त होते थे हमले, ये जिसको आजकल आप कहते हैं स्मॉल आवर्स ऑफ द मॉर्निंग, वो बहुत गफलत का वक्त होता है आदमी का, सुबह रात के 2-3 बजे जो है ठंडी ठंडी नींद आई होती है, उस वक्त वो आते थे, हमला करते थे, लूटमार करते थे, कत्ल करते थे और भाग जाते थे। तो वाह सबाह, हाय वो सुबह जो आया चाहती है। तो अब लोग दौड़ते थे कि भाई कहाँ की खबर आई है, कौन है, कौन सा कबीला है, किसके बारे में इतला है, इतला सही है गलत है, तो ये उनका रिवाज था। तो हुजूर ने यह किया, सिर्फ एक चीज इसमें से निकाल दी, नंगे होने का सवाल नहीं था माज़ अल्लाह, लेकिन आप भी खड़े हो गए कोह सफा पर, वाह सबाह का नारा लगाया। अब लोग आए दौड़े, कोई खबर दी है, मोहम्मद देना चाहते हैं, कोई बात है बड़ी अहम कोई बात है। वहां आपने फिर अपनी दावत पेश की, तो उसी मजमे में फिर अबू लहब ने कहा था तब्बन लका लिहाजा जमातना, तुम्हारे लिए हलाकत हो, हमें इस काम के लिए जमा किया था, हम अपने बड़े बड़े अहम कामों में लगे हुए थे। वो महाजन था, कहीं महाजनी सूद अपना लेन देन का हिसाब कर रहा होगा बैठा हुआ, मैं वो सब छोड़कर आया हूं कि कोई खास अहम बात तुमने बतानी है, लेकिन तुमने ये क्या किया। तो ये है वो वाकया, और इससे मालूम हो जाता है कि ये सूरह मुबारक जो है उसी दौर की, इब्तदाई दौर की है। फसदा बिमा तुमर वारिदन मुशरिकीन, तो अब डंके की चोट कहिए अब जो कि आपको हुक्म दिया गया है, और इन मुशरिकों से एराज कीजिए, परवाह न कीजिए इनकी। इन्ना कफ़े ना कल मुस्तहज़ईन, ये जो इस्तेहज़ा करने वाले हैं, तमस्कुर उड़ाने वाले हैं, हम आपकी तरफ से इनके लिए काफ़ी हो रहेंगे, इनकी कोई मुखालफत आपका कुछ बाल बीका नहीं कर सकेगी। अल्लज़ीना यजअलूना मा अल्लाह इलाहन आखरा, जो अल्लाह के साथ साथ और भी इलाह घड़े बैठे हुए हैं, फसौफ यअलमून, तो अनकरीब उन्हें मालूम हो जाएगा कि असल हकीकत क्या है और वो किस तरह की गुमराहियों में पड़े हुए थे। अब वो आयत आ गई जिसका कई मरतबा मैं हवाला दे चुका हूँ, और सूरह अनआम में खास तौर पर, वलकद नालमो, ए नबी हमें खूब मालूम है, अन्नक यज़ीक व सदरुक बिमा यकूलून, कि जो कुछ ये लोग कह रहे हैं उससे आपका सीना भिजता है। किसी ने पागल कह दिया, किसी ने मजनून कह दिया, आसेब का साया आ गया, कोई हमदर्दी के अंदाज में आके कहता है। उतबा इब्न रबिया एक दफ़ा आया, क्योंकि वो बुजुर्ग था खानदान का, मुअम्मर आदमी था, भतीजे मैं, मेरे बड़े ताल्लुकात हैं आमिलों से भी, काहिनों से भी, वाकई अगर कोई तुम पर कोई साया हो गया है, कोई बुरी रूह कोई आ गई है, तो मुझे बता दो, मैं बुला के ले आऊँगा, इलाज करा दूंगा तुम्हारा। अब कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है, किसी ने कहा शायर है, किसी ने कहा कि एक इन्होंने गुलाम पकड़ के रखा हुआ है, अजमी गुलाम, उसे कमरे में बंद किया हुआ अपने घर के अंदर, और वो आलिम है बहुत बड़ा जो पूरे पिछली किताबों का जानने वाला, उससे डिक्टेशन लेते हैं और फिर आकर हम पर धौंस जमाते हैं कि ये अब वही आई है। तो ये सारी बातें सुनते थे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो आपको तकलीफ पहुंचती थी, कोफ्त होती थी। वलकद नालमो, ए नबी ये ना समझिए कि हमें अंदाजा नहीं है कि आपको कोफ्त हो रही है, आपको तकलीफ हो रही है, आपका सीना भींचता है। वलकद नालमो अन्नक यज़ीक़ु सदरुका बिमा यकूलून, कि जो कुछ ये लोग कह रहे हैं उससे आपका सीना भींचता है। फसब्बिह बिहम्द रब्बिक, बस अपने रब के हम्द में और तस्बीह में लगे रहिए, तस्बीह कीजिए अपने रब की हम्द के साथ, इसी से आपके दिल को सुकून होगा, इत्मीनान होगा, इसी से ये कि आपके लिए इस्तेकामत और सब्र के रास्ते जो हैं वो खुलते चले जाएंगे। वकुम मिनस साजिदीन, और सजदा करने वालों में हो जाइए, आप सजदा कीजिए, तस्बीह कीजिए, हम्द कीजिए, अपने रब के साथ ताल्लुक, ताल्लुक माल्ला है कि जो इन तमाम सख्तियों को आपके लिए आसान कर देगा। जितना अल्लाह से अपने इस कलबी और ज़हनी रिश्ते को मजबूत से मजबूत तर बनाएंगे, उतनी ही ये तमाम चीज़ें जो हैं आप पर हल्की होती चली जाएंगी। वाबुद रब्बक हत्ता यातियकल यकीन, और अपने रब की बंदगी में परस्तिश में लगे रहिए यहाँ तक कि वो यकीनी बात आ जाए। और वो यकीनी बात क्या है, जो यकीनी शय है, शुदनी है, मौत, यानी ये कि ता दमे आखिर दमे फारिग मबाश, अंदर ही रह मैं तराशो मैं खराश, आखिरी वक्त तक इस बंदगी में अपने लगे रहिए, जो भी आखिरी मौत जब तक आ जाए, या मौत से मुराद ये भी हो सकता है यकीन से, यकीनी बात अल्लाह की मदद आ जाए, अल्लाह की तरफ से गलबा हासिल हो जाए और अल्लाह ताला की नुसरत आ जाए, अल्लाह का फैसला आ जाए, लेकिन आम तौर पर गुमान यही है कि इससे मुराद मौत है। वाबुद रब्बक हत्ता यातियकल यकीन, और अपने रब की बंदगी और परस्तिश में लगे रहिए यहाँ तक कि वो यकीनी शय वकूअ पज़ीर हो जाए। बारकल्लाहु ली वलकुम फिल कुरानिल अज़ीम व नफ़अनी व इय्याकुम बिल आयाति वज़िक्रिल हकीम।